तो हेलो गाइस, आज हम लोग दोबारा से खेलने वाले हैं फ्लाइंग बर्ड। तो गाइस मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है जिसमें कि मैंने कहा था मैं 3 पाइप को पार करूंगा, लेकिन मैं वो नहीं कर पाया। तो आज अगर उसी की भरपाई के लिए मैं दोबारा से खेलने वाला हूँ इस गेम को। 4 मिनट की फिर से वीडियो होने वाली है। आपको पता होता है फ्लाइंग बर्ड की मैं बहुत सारी गेम बनाऊँगा, ठीक है गाइस। और गाइस क्या बोलना था, मैंने बोलिएगा मैं पहले वीडियो तो करी थी ना, लेकिन मैंने नेट बंद नहीं किया था। नेट बंद किया नहीं किया था ना, तब मैंने इतनी याद आ रही थी मुझे वीडियो बंद करनी पड़ी। गाइस चलो अभी गाइस स्टार्ट करते हैं। गेम स्टार्ट हो चुका है। चिड़िया है गाइस, पता नहीं क्या आएगा ये चिड़िया ना यार। अरे यार बस गेम बहुत ज़्यादा हार्ड है गाइस। एंड वन, अरे शिट यार, गलत लगता है मुझे इसको और फार बनाना पड़ेगा। गाइस मैं जानबूझ कर रहा, मैं फुल कोशिश कर रहा कि अब शिट यार। गाइस आ रहा है थोड़ा थोड़ा सा, आ रहा है, मुझे भी आ रहा है यार। आ रहा जब कहा तभी आ गया ये आ रहा। ओए माय गॉड, लोग ओ माय गॉड कहते हैं, मैं ओए माय गॉड कह रहा हूँ। गाइस क्या बताऊँ गाइस, गेम इतनी हार्ड है ना, आपको ना क्या ही बताऊँ मैं वहाँ। अरे शिट यार। गाइस देखते हैं, पंखे की आवाज़ आ रही होगी, मुझे तो आ रही, लेकिन आप क्या है यार। गाइस चिड़िया मुझे समझ ही नहीं आ रही क्या है चिड़िया इतने इजी। दूसरी चिड़िया मैं देखता हूँ वो आराम से जाती निकल। रियल की चिड़िया, ये तो गेम की चिड़िया बार बार बता बार। अरे शिट यार। गाइस 2 सुपर मैं कर ही नहीं पाता, ये एक था वे, 1 या 2 मार लेते। गाइस मैं एक तो कर पा रहा हूँ अभी। कोई गेम समझ में तो आ ही रही है, क्या ही बताऊँगा इसमें आपको भी। बस 3 पाइप कब पार होंगे, एंड 1 पार होने के बाद ही मर जाता हूँ। कोई नहीं गाइस, अभी तो फुल ट्राई रहेगा हमारा। एंड अरे क्या गेम गाइस, अभी टाइम भी पूरा होने वाला है। हाफ मिनट की या 2 मिनट की तो वीडियो बन चुकी होगी अभी तक, तो मेरे ख्याल से बनी गई होगी। कोई नहीं गाइस, चलो ये गलती से हुआ गाइस, मेरा पता नहीं हार्ट चला गया था, हार्ट हट गया था मेरा। एंड बस मुझे लगता है इस सीरीज़ को बंद करना पड़ेगा मुझे। गाइस वैसे आप कमेंट कर दिया करें, ज़रूर कमेंट किया करें कि मुझे इस फ्लाइंग बर्ड का आपको पसंद आ रही है कि नहीं, मैं आगे इसका पार्ट बनाऊँ कि ना बनाऊँ। और बस 3 मिनट की वीडियो बन चुकी है। एंड इस एंड की तो एंड ही भाई, एंड ही हो चुकी है, मुझे बैंड बन चुकी है, बढ़ चुकी है यार, बन चुकी है। क्या कैसे कहता मुझे समझ में नहीं आ रहा गाइस, माफ़ करना गाइस। एंड 2 से ऊपर गाइस, मैं क्या ही बताऊँ आपको, बहुत मुश्किल है गाइस। अरे इतना आसान था गाइस, इसमें तो मैंने पता नहीं इतना आसान में भी नहीं कर पा रहा क्या यार। पहले में मारा गया। एंड माय गॉड, जा रही है और दोबारा से मैं मारा गया। मारा तो नहीं गया, मतलब कि टकरा गया, गेम मेरी गई है ओवर हो भी नहीं गई है, अभी भी नहीं हुई है गाइस। सेकंड लास्ट ट्राई है। एंड गाइस लास्ट ट्राई होने वाला है। गाइस आप वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना, कमेंट जरूर करिएगा मैं इसके और पार्ट बनाऊंगी नहीं बनाऊँ। तो गाइस आज की वीडियो को हम यही करते हैं ख़त्म। आज के लिए गाइस बस इतना ही, मिलते हो आपसे किसी और वीडियो में। लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करते रहते करिए गाइस, लाइक एंड सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करिए मुझे इसके आगे पार्ट बनाना चाहिए कि नहीं। तो गुड बाय।